क्या आप भी अक्सर गर्दन घुमाकर क्रैक की आवाज निकालते हो? लगता है मजेदार और रिलैक्सिंग, लेकिन ये हमेशा सेफ नहीं है। असल में जब आप गर्दन घुमाते हो तो जो आवाज आती है वो गैस बबल फूटने की वजह से होती है। ज्यादातर केस हार्ड में लेंस होते हैं, लेकिन बार बार ऐसा करने से लिगामेंट्स ढीले हो सकते हैं और रियल केस में आर्टरीज को डैमेज करके स्ट्रोक तक हो सकता है। इमेजिन करो, आपकी एक छोटी सी आदत आपकी पूरी जिंदगी बदल सकती है। तो अगली बार सोच लो, रिलैक्स चाहिए या रिस्क चाहिए।